नमस्कार दोस्तों, मैं लवलेश यदुवंशी प्रतापगढ़ से कुछ नई बातें, कुछ नए मुक्तक आपके बीच में लेकर आया हूं। सुनिएगा, आपका आशीर्वाद चाहता हूं। पूरी राजनीति को 4 पंक्तियों में कि यहां जुगनू को सूरज का निकलता ताप कहते हैं, यहां पर हो गरज तो रस्सियों को सांप कहते हैं, यहां जुगनू को सूरज का निकलता ताप कहते हैं, यहां पर हो गरज तो रस्सियों को सांप कहते हैं। चुनावी रंग नेताओं का देखा तो यही समझा, चुनावी रंग नेताओं का देखा तो यही समझा, यहां कुर्सी की खातिर ही गधे को बाप कहते हैं, यहां कुर्सी की खातिर ही गधे को बाप कहते हैं। और ये 4 पंक्तियां राष्ट्रध्वज के सम्मान में कि बड़ी इज्जत से लहरेगा, बड़े सम्मान से फहरेगा, बड़ी इज्जत से लहरेगा, बड़े सम्मान से फहरेगा। यहां दुश्मन के सीने पे भी ये ईमान से फहरेगा, यहां दुश्मन के सीने पे भी ये ईमान से फहरेगा। अगर हर एक दिल ये श्वेत केसरिया हरा पढ़ लें तो घर घर की हर एक छत पर तिरंगा शान से फहरेगा, तो घर घर की हर एक छत पर तिरंगा शान से फहरेगा। और प्रदूषण से भरी शैलों की परतें साफ कर देना, प्रदूषण से भरी शैलों की परतें साफ कर देना, बुरी संगत भरे थैलों की परतें साफ कर देना, बुरी संगत भरे थैलों की परतें साफ कर देना। जरूरी है धरा की गंदगी भी साफ हो जाए, मगर दिल में जमी मैलों की परतें साफ कर देना, मगर दिल में जमी मैलों की परतें साफ कर देना। कि किसी नेता अभिनेता का सारा भेष जिंदा है, किसी नेता अभिनेता का सारा भेष जिंदा है, वहां पर आप जिंदा हैं, यहां लवलेश जिंदा है। और मेरे टुकड़े भले कर दो, मगर यही कहूंगा मैं कि सरहद पे खड़े फौजी के कारण देश जिंदा है, कि सरहद पे खड़े फौजी के कारण देश जिंदा है। कि बड़ी सी बिल्डिंगों में नफरती सामान लगता है, मगर मिट्टी का अपना प्यार का मकान लगता है। ना अच्छा चीन, अमेरिका, ना पाकिस्तान लगता है, सभी देशों से सुंदर अपना हिंदुस्तान लगता है, सभी देशों से सुंदर अपना हिंदुस्तान लगता है। लोग कहते हैं देश इनसे है, मैं बताता हूं देश किनसे है। कोई पहचान ना होती, कोई सम्मान ना होता, कोई पहचान ना होती, कोई सम्मान ना होता, हमारी शान शौकत का कोई सामान ना होता। अगर होती नहीं कुर्बानियां अपने सपूतों की, अगर होती नहीं कुर्बानियां अपने शहीदों की, कसम से आज हिंदुस्तान हिंदुस्तान न होता, कसम से आज हिंदुस्तान हिंदुस्तान न होता। कौमी एकता की 4 पंक्तियां देखिएगा कि जुमे की एक तेरी टोपी वईदी फल में लाऊंगा, जुमे की तेरी टोपी वईदी फल में लाऊंगा, मेरे यारा पठानी प्यार का बादल में लाऊंगा, कि जिससे नफरतों की मैल खुद ही साफ हो जाए, कि तेरे वजू के लोटे में वो गंगा जल में लाऊंगा, कि तेरे वजू के लोटे में वो गंगा जल में लाऊंगा। कि एक जीवन की हकीकत की 4 पंक्तियां, ये खुद ही थूकेगा खुद के थूक को खुद चाट जाएगा, खुद ही थूकेगा खुद के थूक को खुद चाट जाएगा, अचानक वो तुम्हें लेकर के मुर्दा घाट जाएगा। करोगे तुम यकीन जिस शख्स पर सबसे ज्यादा ही, वही इंसान धोखा दे के गर्दन काट जाएगा, वही इंसान धोखा दे के गर्दन काट जाएगा। कि अपनी किस्मत पे कभी रोया नहीं करते, अपनी किस्मत पे कभी रोया नहीं करते, बुज़दिलों जैसे कभी सोया नहीं करते। जिंदगी जंग है, इस जंग से लड़ने के लिए हौसला अपना कभी खोया नहीं करते, हौसला अपना कभी खोया नहीं करते। कि हमारे घर में ही खुशियों का सुंदर ठाव लगता है, हमारे घर में ही खुशियों का सुंदर ठाव लगता है, कि मंदिर की झलक जैसा ही माँ का पांव लगता है। ये बूढ़ी नीम और खेतों की सुनहली कह रही मिट्टी, हमें हर शहर से प्यारा ही अपना ये गांव लगता है, हमें हर शहर से प्यारा ही अपना ये गांव लगता है। और जो विदेश में रहते हैं उनके लिए 4 पंक्तियां कि परिंदों को धरा का हर रतन ही याद आता है, परिंदों को धरा का हर रतन ही याद आता है, चुभे कांटे हों अक्सर गुल चमन ही याद आता है। और कोई कितना रहे सऊदी, रहे बर्मा, रहे इटली, विदेशों में मगर अपना वतन ही याद आता है, विदेशों में मगर अपना वतन ही याद आता है। जो लोग गांव पर टिप्पणी करते हैं, जो सब नहीं, कुछ शहरवासी कभी कभी गांव पर टिप्पणी करते हैं, 4 पंक्तियां कि ये ठंडी मस्त सुरीली सी हवा किस तरह से पाएंगे, ये ठंडी मस्त सुरीली सी हवा किस तरह से पाएंगे, ये कैसे फाग बसंती सावन गीत गाएंगे, अगर गांव के लोग खूब पसीना
न बहाएं तो ये शहरी भूख पापी पेट की कैसे मिटाएंगे, ये शहरी भूख पापी पेट की कैसे मिटाएंगे। और कभी घमंड ना कीजिएगा, 4 पंक्तियां के कष्ट अड़चन के उसूलों में बदल देता है, कष्ट अड़चन के उसूलों में बदल देता है, गमज़दा दर्द के झूलों में बदल देता है। अपनी ऊंची सी बुलंदी पे गुमा करना ना, वक्त फूलों को भी शूलों में बदल देता है, वक्त फूलों को भी शूलों में बदल देता है। और यही दुखों को हरती है। बेटियों को, दुनिया की हर बेटी को सैल्यूट करता हूं। और एक छोटी सी कविता जिसका शीर्षक है लड़की, उसकी भूमिका में ये पंक्तियां और एक कविता पढ़ता हूं कि यही दुखों को हरती है, यही तो मर्म लेती है, यही लज्जा, यही इज्जत, यही तो शर्म लेती है। बड़े ही शौक से पापा मेरे अक्सर कहा करते, किसी का भाग्य अच्छा हो तो बेटी जन्म लेती है, किसी का भाग्य अच्छा हो तो बेटी जन्म लेती है। ये दूती हीमा सी ढेरों साइन लग गई होती, विदेशों में स्वदेशी की बिवाइन लग गई होती। अगर हम कोख में इन बेटियों का कत्ल ना करते तो भारत में भी मेडलों की ही लाइन लग गई होती, तो भारत में भी मेडलों की ही लाइन लग गई होती। और एक कविता जिसका शीर्षक है लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की, हद है कि बेलिबास घुमाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की, अफसोस उसकी कोख में ही कब्र बन गई, अफसोस उसकी कोख में ही कब्र बन गई। बिन लकड़ियों की हाय जलाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की, अपनी हवस के वास्ते दुनिया में किस कदर, अपनी हवस के वास्ते दुनिया में किस कदर, दामनी व निर्भया सी रुलाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की। और जब चाहा इन्हें छोड़ दिया पा लिया हरदम, जब चाहा इन्हें छोड़ दिया पा लिया हरदम, बस 3 तलाकों में भुलाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की, दुनिया में चंद सिक्कों की खातिर ही बेझिझक, दुनिया में चंद सिक्कों की खातिर ही बेझिझक, व्यापार बाजारों में बनाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की, हालात ने कुछ ऐसा ही मजबूर कर दिया, हालात ने कुछ ऐसा ही मजबूर कर दिया, कोठे पे और सड़क पे नचाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की। और जिस तरह मेले लगते हैं कुछ रोज के लिए, उस तरह मांग भर के सजाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की। और इस कविता की आखिरी पंक्तियां कि लड़कों के सामने हुई कमतर यूं बदनसीब, लड़कों के सामने हुई कमतर यूं बदनसीब, हर एक कदम पे नीचा दिखाई गई लड़की। इस तरह जहां में सताई गई लड़की। और अंतिम में 2 मुक्तक देकर अपनी बात समाप्त करता हूं कि जो कर दे हाल को बेहाल ऐसा हाल ना आए, जो कर दे हाल को बेहाल ऐसा हाल ना आए, किसी से मिल भी ना पाए ये एक जंजाल ना आए। कोरोना कोई भी साल आ जाए मगर ये है दुआ मेरी, कोरोना की तरह कोई दोबारा साल ना आए, कोरोना की तरह कोई दोबारा साल ना आए। और अंतिम बात, अंतिम मुक्त कहकर बात को समाप्त करता हूं कि हृदय के लफ्ज पर अपनी घृणा के पैर ना रखो, पराए भी रहें अपने किसी को गैर ना रखो। कोरोना ने दिखाया है ये जीवन 4 दिन का है, इसी कारण जियो जब तक किसी से बैर ना रखो, इसी कारण जियो जब तक किसी से बैर ना रखो। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।